Good morning, kids. Today we will learn bird's name in Hindi. मुर्गा, मुर्गा, इसको कॉक भी बोलते हैं बेटा. सारस, सारस को क्रेन भी बोलते हैं. सारस. गरुड़, गरुड़ को ईगल बोलते हैं बेटा. बतख, बतख, इसको डक बोलते हैं. शुतुरमुर्ग, शुतुरमुर्ग, ऑस्ट्रिच बोलते हैं इसको, शुतुरमुर्ग को. कोआ, कोआ को क्रो भी बोलते हैं. मुर्गी, मुर्गी, मुर्गी को हैन बोलते हैं. मोर, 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 मोर को पिकॉक भी बोलते हैं. चिड़िया, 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 स्पैरो. उल्लू, उल्लू, आउल, क्या बोलते हैं इसको, आउल. राम चिरैया, किंगफिशर को क्या बोलते हैं, राम चिरैया, राम चिरैया. पेंगुइन, पेंगुइन, पेंगुइन. कबूतर, कबूतर, कबूतर को पिजन भी बोलते हैं. तोता, तोता, तोता. कोयल, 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 कोयल को कुकू बोलते हैं. गिद्ध, गिद्ध को वल्चर बोलते हैं. गिद्ध, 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 गिद्ध. हंस, हंस, हंस.